Hi everyone, my name is Ashika Sharma and today we are going to study the chapter number 4 of the class 6th English, An Indian American Woman in Space, Kalpana Chawla. Before you read, in 1997, an Indian American Kalpana Chawla was a part of international crew aboard the US space shuttle Columbia, becoming the first woman born in India to go into space. Sadly, the second mission in Columbia ended in tragedy. The first kaun tha space mein jaane ke liye? Woman mein Kalpana Chawla. Here is some questions. A space shuttle is a spacecraft that is made for repeated space travel, unlike a rocket. For example, between Earth and Space Station. Okay, and here is some words. You have to find the meanings. Number one, naturalized. Space. Frontiers of space. Aboard. Liftoff. Crew. Notice the spellings of these words in this lesson. Airplane, program. This is how these words are spelt in American English. How are they spelt in British English? You have to find ki British English mein isko kaise pronounce karte hain. So let's start. A news report. Tragedy in space, US space shuttle Columbia breaks into flames. In an unprecedented space tragedy, US space shuttle Columbia carrying India-born American astronaut Kalpana Chawla and six others broke apart in flames as it streaked over Texas towards its landing strip on Saturday. तो जब ये tragedy हुई थी तो उसमें Kalpana Chawla भी थी और six other astronauts थे तो वो लोग flames में हो गए थे 1 February 2003 killing all seven on board और सातों के सातों मर गए थे और डेट क्या थी उसकी 1 February 2003 द शटल लॉस्ट कॉन्टैक्ट विद नासा एट अबाउट 9 AM 19:30 hours IST एज इट केम इन फॉर लैंडिंग इट वॉज फ्लाइंग एट एन एल्टीट्यूड ऑफ over 200,000 feet and traveling at over 20,000 kilometers per hour. When ground control lost contact with the shuttle, Columbia had lifted off on 16 January 2003 from the Kennedy Space Center, Florida. It had stayed in orbit for 16 days and the seven member crew conducted 80 experiments before it began its downward journey. तो कितने experiments करने थे और करे थे उन लोगों ने नीचे आने से पहले 80 experiments before it began its downward journey which ended in tragedy. This was Columbia's 28th space flight. तो Columbia की कौन सी flight थी है 28th space flight थी and the shuttle was said to the be good for 100 flights. Kalpana Chawla said that she never dreamed as a child in Karnal that she would cross the frontiers of space. तो Kalpana Chawla ने क्या बोला था उसने कभी नहीं सोचा था उसने कभी ये सपना नहीं देखा था कि वो करनाल में पैदा होगी and she will go in the space. It was enough that her parents allowed her to attend engineering college after she graduated from Tagore School. तो उसके parents ने उसको engineering college जाने दिया ये बहुत बड़ी बात थी school complete करने के बाद After a bachelor of science degree in astronautical engineering against great opposition from her father she went for a master's degree to the United States of America. तो क्या हुआ बैचलर ऑफ साइंस डिग्री कंप्लीट करने के बाद एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग में उसके पापा बहुत अगेंस्ट थे कि एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग में नहीं जाना
फिर वो गई मास्टर्स डिग्री के लिए यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में। शी लेटर अर्न हर PhD इन एरोस्पेस इंजीनियरिंग। कल्पना चावला वॉज द फर्स्ट इंडियन अमेरिकन वुमेन एस्ट्रोनॉट टू ब्लास्ट ऑफ ऑफ फ्रॉम द लॉन्च पैड एट केप कैनावेरल फ्लोरिडा एंड पार्टिसिपेट इन अ सक्सेसफुल मिशन इन स्पेस। तो ये फर्स्ट थी जो स्पेस में गई थी और इनके साथ ऐसा हुआ। हर फैमिली फ्रॉम इंडिया चीयर्ड अलॉन्ग विद स्टाफ एट द कैनेडी स्पेस सेंटर एज दे वॉच द कोलम्बिया लिफ्ट ऑफ। तो उनने कोलम्बिया लिफ्ट ऑफ भी देखा। कल्पना वॉज बॉर्न इन करनाल हरियाणा बट वॉज अ नेचुरलाइज US सिटीजन मैरिड टू फ्लाइट इंस्ट्रक्टर जीन पियर हैरिसन। तो करनाल हरियाणा में बॉर्न हुई थी कल्पना चावला और उसके बाद वो US सिटीजन थी नेचुरलाइज और उनकी शादी हुई थी और फ्लाइट इंस्ट्रक्टर जीन पियर हैरिसन से। बिसाइड्स बीइंग एन एस्ट्रोनॉट शी वॉज लाइसेंस टू फ्लाई सिंगल एंड मल्टी इंजन लैंड एयरप्लेन्स सिंगल इंजन सी प्लेन्स एंड ग्लाइडर्स। और वो लाइसेंस भी था उनके पास कि वो सिंगल और मल्टी इंजन एयरप्लेन्स सिंगल इंजन सी प्लेन्स और ग्लाइडर्स उड़ा सकती थी। शी वॉज ऑल्सो सर्टिफाइड फ्लाइट इंस्ट्रक्टर भी थी वो। आफ्टर क्वालिफाइंग एज अ पायलट कल्पना बिगैन टू कंसिडर अनादर चैलेंज अप्लाइंग टू नासा स्पेस शटल प्रोग्राम। ये सब करने के बाद एक अनादर चैलेंज उन्होंने लिया अप्लाइंग टू नासा स्पेस शटल प्रोग्राम। शी वॉज फर्स्ट हायर्ड एज अ रिसर्च साइंटिस्ट एट नासा। तो उन्हें सबसे पहले रिसर्च साइंटिस्ट एज नासा में अपॉइंट करा गया। इन 1994 शी वॉज सिलेक्टेड बाई नासा फॉर ट्रेनिंग एज एन एस्ट्रोनॉट। नासा से सिलेक्ट हुई वो 1994 में एस्ट्रोनॉट के लिए ट्रेनिंग के लिए। When asked what it was like being a woman in her field, she replied, "I really never ever thought, while pursuing my studies or doing anything else, that I was a woman or a person from a small city or a different country." तो उन्होंने क्या बोला जब वो पढ़ाई वगैरह कर रही थी कि मैंने ऐसा कभी भी नहीं सोचा कि मैं एक वुमेन हूँ या फिर मैं किसी छोटी सिटी से हूँ या फिर मैं दूसरी कंट्री से हूँ। I pretty much had my dreams like anyone else. एंड आई फॉलोड दैम। मेरे भी ड्रीम्स हैं और मैंने उनको फॉलो करा। एंड पीपल हु वर अराउंड मी फॉर्चुनेटली ऑलवेज एनकरेज मी एंड सेड इफ़ दैट्स वॉट यू वॉन्ट टू डू कैरी ऑन। और मैं लकी थी कि मेरे आसपास जितने भी लोग थे वो मुझे हमेशा इनक्रेज करते थे। कल्पनाज फर्स्ट स्पेस मिशन इन द स्पेस शटल कोलम्बिया वॉज 15 days 16 hours and 34 minutes लॉन्ग। ड्यूरिंग दिस टाइम शी वेंट अराउंड द अर्थ 252 times ट्रैवलिंग 10.45 million kilometers. The crew included a Japanese and a Ukrainian astronaut. The crew performed experiments such as pollinating plants to observe food growth in space and tests for making stronger metals and faster computer chips, all for a price tag of about $56 million. तो उन लोगों ने वहाँ पर experiments करे space पे food वगैरह के लिए भी। On the Saturday night, when the news about that Columbia disaster broke, there was a shock and disbelief. उसके बाद जब ये चीज़ पता चली कि वहाँ पे ब्लास्ट हुआ है तो बहुत ज़्यादा लोग शॉक हो गए थे। The town of Karnal spent a sleepless night as thousands of households stayed glued to their television sets at the hope that Kalpana and the crew had somehow survived. तो उस दिन पूरा करनाल सो नहीं पाया था क्योंकि वो लोग सोच रहे थे कि किसी को कुछ ना हुआ हो, कल्पना भी सरवाइव कर लिया हो और बाकी सब ने भी सरवाइव कर लिया हो। अ जर्नलिस्ट रोट शी वॉज अ हीरोइन। इट टेक्स एनॉर्मस एबिलिटी टू बिकम एन एस्ट्रोनॉट। यू नीड टू नो अ लॉट अबाउट एवरीथिंग फ्रॉम बायोलॉजी टू एस्ट्रोफिजिक्स टू एरोनॉटिकल एंड इंजीनियरिंग। इन दिस एज ऑफ सुपर स्पेशलाइजेशन यू मस्ट हैव एनसाइक्लोपैडिक knowledge to be an astronaut. Her achievement is awe-inspiring. तो बहुत अच्छी inspiring थी उनकी knowledge वगैरह सब, ये बताया था report में। For millions of young Indians, the story of Kalpana Chawla, a girl from a small town who touched the skies, had become an inspiration. तो
कल्पना चावला बहुत लोगों के लिए इंस्पिरेशन बनी क्योंकि वो एक बहुत छोटी सिटी से थी. इन अ मैसेज दैट शी सेंड फ्रॉम अबाउट द स्पेस शटल कोलम्बिया टू स्टूडेंट्स ऑफ हर कॉलेज इन चंडीगढ़, कल्पना सेड द पाथ फ्रॉम ड्रीम्स टू सक्सेस डज नॉट एग्जिस्ट. मे यू हैव द विजन टू फाइंड इट, द करेज टू गेट ऑन टू इट. विशिंग यू अ ग्रेट जर्नी. देयर विल श्योरली बी मैनी हु स्टार्ट ऑफ ऑन दिस जर्नी टू फुलफिल देयर ड्रीम्स. तो क्या बोला उन्होंने कि उन्होंने ये पूरा कोटेशन दिया और उन्होंने बोला कि पाथ फ्रॉम ड्रीम्स टू सक्सेस डज नॉट डज एग्जिस्ट. तो उन्होंने बोला कि जो पाथ है ड्रीम्स का वो होता है बट हम लोगों को ढूंढना पड़ता है. वी हैव नीड टू विजन इट, राइट. तो हियर द एक्सप्लेनेशन ऑफ द चैप्टर इज डन एंड दिस स्टोरी वॉज रियल एंड वॉज अडॉप्टेड फ्रॉम स्पैन जनवरी फेब्रुवरी 1998. And we will be discussing the meanings, question answers and exercise in our next video, part 2 video. So thank you guys for watching it. और हमें ऐसे ही support करते रहने के लिए please subscribe करें, share करें और like करें. Thank you.